एक गरीब बूढ़ा किसान अपने छोटे से गांव में अकेला रहता था। उसके साथ बस उसका वफादार बंदर था। गांव वाले अक्सर उनकी हंसी उड़ाते, लेकिन बूढ़ा उन्हें अनदेखा कर अपने साथी बंदर के साथ जीता रहा। एक दिन गांव में आग लग गई। लोग भाग दौड़ में घबरा गए। तभी वही बूढ़ा और उसका बंदर सबसे आगे बढ़े। किसान ने बच्चों को बाहर खींचा और बहादुर बंदर जलती झोपड़ियों में कूदकर मासूमों को बचाता रहा। गांव वाले हैरान रह गए। आग बुझने के बाद सब किसान और बंदर के पास आकर उनका सम्मान करने लगे। आखिर में डूबते सूरज के साथ किसान ने अपने साथी के सिर पर हाथ रखा। और पहली बार सच्चा हीरो वही होता है जिसे लोग पहले मजाक समझते हैं।